सोचिए, एक ऐसी जगह जहां आप चिल्लाओ भी तो कोई सुन नहीं सकता। वो जगह है अंतरिक्ष। स्पेस में न हवा होती है, न हवा के कण, इसीलिए ध्वनि तरंगे फैल ही नहीं पाती। यानी अगर अंतरिक्ष में सबसे बड़ा धमाका भी हो तो भी आप कुछ नहीं सुन पाएंगे। सब कुछ साइलेंट। सोचिए, इतनी खामोशी, फिर भी पूरा ब्रह्मांड चल रहा है। ऐसे ही और अनोखे फैक्ट्स के लिए क्विक फैक्ट शॉर्ट्स को सब्सक्राइब करें।